अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हमारा साइंस इलेक्ट्रॉनिक्स। आज एक कस्टमर हमारे पास 32 इंच की एलसीडी लेके आया रिपेयरिंग के लिए। इसमें मसला एक छोटा सा ये है कि इसकी पिक्चर भी बिल्कुल ठीक है, हर चीज़ ठीक है। इसमें फ़ॉल्ट फिर क्या है? इसमें फ़ॉल्ट ये है कि इसमें कोई भी पिक्चर ऑन करते हैं इसमें आवाज़ नहीं आती। पिक्चर ठीक है, आवाज़ नहीं आती। तो सबसे पहले हमने एलसीडी खोल लेते हैं, क्योंकि हमने एलसीडी इसलिए सबसे पहले खोल लेते हैं क्योंकि हमने कस्टमर को दिखाना होता है कितना खर्चा वगैरह क्या चीज़ आएगी। ठीक है, कस्टमर के सामने खोलते हैं और इसका फ़ायदा ये होता है कस्टमर को खुद पता होता है कि यार मैं क्या चीज़ ठीक करवा रहा हूँ और मेरा चीज़ में मसला क्या है। ठीक है, तो मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये इसका मेन बोर्ड होता है बेसिकली। सबसे पहले इसकी एलसीडी को ऑन करते हैं। ये देखें, एलसीडी ऑन करते ही पावर की लाइट ऑन हो गई। ठीक है, पावर की लाइट ऑन हो गई। इसको स्टैंड बाय से रिलीज़ करेंगे। स्टैंड बाय से रिलीज़ किया तो हमारे पास ये लाइट आ गई। पीछे ये देखिए बैक लाइट्स ऑन हो गई हैं। बैक लाइट ऑन हो गई, इसमें मतलब पिक्चर हमारी आ गई है। ये देखिए, ये हमारी पिक्चर आ रही है। पिक्चर हमारी बिल्कुल क्लियर है। ये देखिए बैक पे लगे हुए हैं, ये बेसिकली ये स्पीकर लगे हुए हैं इसके बफर टाइप। ये इसका जैक है। तो मीटर को आपने चेक करना है सबसे आसान तरीका, मीटर को आपने कंटिन्यूटी के ऊपर रख लेना है। मीटर कंटिन्यूटी के ऊपर रखने के बाद आपने क्या काम करना, तो इस तरह की बीप दे रहा हो मीटर, तो फिर क्या है कि हमारे स्पीकर ठीक हैं। अगर बीप ना दे रहा हो तो समझिए कि स्पीकर क्या ओपन है और हमारे स्पीकर ख़राब है ना। ये दोनों स्पीकर, ये स्पीकर भी और हमारा ये स्पीकर, दोनों स्पीकर हमारे ख़राब हैं। तो लिहाजा हम जाते हैं इसको स्पीकर चेंज करते हैं। सबसे आसान तरीका क्या है स्पीकर्स को, भाई कईयों में यहाँ पे एक स्पोर्ट लगी होती है, साथ तो एक पेच लगा होता है, कईयों मॉडलों में यही होता है। तो थोड़ी सी आपने हल्की सी अरेज देनी है यहाँ से, तो ये बाहर आ जाएगी। ये बाहर आ गई सेम टू सेम एज इट इज़, ऐसे भी इधर ही थोड़ा सा इसको खोल ऊपर उठाएं, अरेज दें और ये बाहर आ जाएगी। ये हमारे स्पीकर हैं बेसिकली। ये हमारे स्पीकर हैं, ये स्पीकर रहे हमारे। ये हमारी एलसीडी स्पीकर हम चेंज करके फिर आपको ये वाला, ये साउंड आईसी, कई दफ़ा ये साउंड आईसी ख़राब होता है, हम आईसी भी रिप्लेस करें तो आवाज़ नहीं आती, फिर हम एक्सटर्नल इसके साथ मॉड्यूल लगाते हैं। ठीक है, तो साउंड आईसी वगैरह फिर हमने चेक किया, दूसरे स्पीकर चला के हमारा स्पीकर चल गया, मतलब हमारा कार्ड किट हमारी ओके है। हमारे स्पीकरों का ही फॉल्ट है, हम स्पीकर लगा के चेंज करके फिर आपको दिखाते हैं। ठीक है, आवाज़ बेहतरीन आवाज़ आ गई इसकी। ठीक है, चेक कर रहे होंगे आप, आवाज़ सुने लें जी। ये सारा कुछ ओके हो गया है, हमारा हर चीज़ सही चल रही है, आवाज़ बेहतरीन हो गई, हर चीज़ ठीक है इसकी, बेहतरीन चल रही है माशाल्लाह। ऐसे बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल मानस साइंस इलेक्ट्रॉनिक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, बहुत सारे कमेंट कीजिएगा।